दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा तरीका बताने वाला हूं जिसकी मदद से आप अपने एंड्रॉयड 11, 12, 13, 14, 15, 16 तक आप अपने सैमसंग फ़ोन की एफआरपी को बाईपास कर सकते हो। अगर दोस्तों आपके पास में सैमसंग कंपनी का कोई भी मॉडल है, कोई भी, और अगर आपके सैमसंग के किसी भी फ़ोन में एफआरपी लॉक लगा हुआ है और आप अनलॉक नहीं कर पा रहे हो, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में जो मेथड मैं आपको बताने वाला हूं, दोस्तों उस मेथड की मदद से आप 100% अपने सैमसंग के किसी भी फ़ोन की एफआरपी को बहुत ही आसानी से अनलॉक कर सकते हो। बस वीडियो को ध्यान से देखें, वीडियो को थोड़ा भी स्किप ना करें। तो दोस्तों आपको क्या करना है, दोस्तों आपको सिंपल से अपने पीसी लैपटॉप की स्क्रीन पे आ जाना है। दोस्तों मैं अपने पीसी लैपटॉप की स्क्रीन पे आ गया हूँ। तो अपने पीसी लैपटॉप की स्क्रीन पे आने के बाद आपको क्या करना है, आपको दोस्तों इस वेबसाइट पे आ जाना है। इस वेबसाइट की लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आप इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके इस वेबसाइट पे आ सकते हो। और इस वेबसाइट पर आने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे आना है और फ्री डाउनलोड पे क्लिक करना है। और फ्री डाउनलोड पे क्लिक करके इस टूल को आपको डाउनलोड कर लेना है। और डाउनलोड में जाने के बाद में आपको फॉर यू के पे डबल क्लिक करके और इस टूल को इंस्टॉल कर लेना है। फिर ओके पे क्लिक करना है। नेक्स्ट। दोस्तों हमारा जो टूल है वो इंस्टॉल हो चुका है। दोस्तों जब टूल इंस्टॉल हो जाएगा तो टूल इंस्टॉल होने के बाद में इस तरीके से आइकन बन जाएगा। फिर आपको इस पर डबल क्लिक करना है। दोस्तों हमारा जो टूल है यहाँ पे वो ओपन हो चुका है, ये आप देख लीजिए। तो जब आपका टूल ओपन हो जाए, अगर दोस्तों आपके फ़ोन में पिन पैटर्न पासवर्ड लॉक लगा हुआ है तो आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे ब्रांड सेलेक्ट करना है। उसके बाद में अपने डिवाइस को अपने सिस्टम से कनेक्ट करना है और स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों अगर आपके फ़ोन में गूगल लॉक लगा हुआ है तो आपको इस पर क्लिक करना है, ब्रांड सेलेक्ट करना है। और उसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पे काफ़ी सारे फीचर मिल जाएंगे। तो आपको क्वालकॉम मॉडल पे क्लिक करना है, फिर रिमोट नाउ पे क्लिक करना है, स्टार्ट। अब दोस्तों यहाँ पे आपको अपने फ़ोन को अपने सिस्टम से कनेक्ट करना है। तो आपको दोस्तों सबसे पहले अपने फ़ोन को ऑफ कर लेना है। तो यहाँ पे अपने फ़ोन को पावर ऑफ करने के बाद आपको वॉल्यूम अप, वॉल्यूम डाउन, इन दोनों बटन को एक साथ होल्ड करके रखना है, वॉल्यूम अप, वॉल्यूम डाउन। तो दोस्तों यहाँ पे वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखें, यहाँ पे वीडियो को थोड़ा भी स्किप ना करें। तो दोस्तों हमारा जो फ़ोन है वो कनेक्ट हो चुका है। तो अब आपको क्या करना है, अब दोस्तों आपको सिंपल से, अब दोस्तों आपको सबसे पहले अपने फ़ोन का मॉडल सेलेक्ट करना है। तो मैं मॉडल सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो आपको भी अपने फ़ोन का मॉडल सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में दोस्तों आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। तो दोस्तों हमारे फ़ोन में जो एफआरपी लॉक था वो सक्सेसफुल अनलॉक हो चुका है, ये आप देख लीजिए। तो अब दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ हमारे फ़ोन में जो लॉक था वो अनलॉक हुआ है या नहीं हुआ है। तो वीडियो को ध्यान से देखते रहिए। अब दोस्तों आपको अपने फ़ोन को यहाँ पे ऑन कर लेना है। दोस्तों मैं यहाँ पे वीडियो की स्पीड थोड़ा सा फास्ट कर देता हूँ। दोस्तों हमारा जो फ़ोन है वो चालू हो चुका है। अब आपको स्टार्ट पे क्लिक करना है, एग्री, सेटअप, नेक्स्ट। डोंट कॉपी। दोस्तों हमारे फ़ोन में जो एफआरपी लॉक था वो अनलॉक हो चुका है।
ये आप देख लीजिए। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके भी ज़रूर बताइए हमारी वीडियो कैसी लगी।